ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। जय श्री राम। रामायण अयोध्या कांड 24वां सर्ग। सोम सुमित्रे रघुवर बोले, भारी भुज मम भाई भोले। अजन वनों में हम अनजाने, जानो आज गए हैं माने। सावधान समुचित है होना, देख चलो वह झुरमुट कोना। भीत कदापि न होवे सीता, दुख न देखे कभी विनीता। अग्र आप मध्य सिया रानी, पीछे मैं चलूं धनु पाणी। ऐसे ही विषम चलो सब राहें, अवलोकन कर दाएं बाएं। मात पिता की कहते गथाएं, भारी विषम भूप व्यथाएं। निबिड़ घना वन गहरी छाया, साय समय वहीं पर आया। साय संध्या सब जपके ही, कर सब साधन वन तप के ही। वन ने पदार्थ भून पकाए, तीनों में ने मिल भोग लगाए। वार्ता करते मन बहलाते, ग्रहगण गिनते गति दिखाते। वट सुविशाल वृक्ष के नीचे, सोए वे तब आंखें मीचे। ऐसे निर्भय थे वे सोते, सिंह गुफा में जैसे होते। गिरि शिखर सम कंप विहीना, थे सब शांत सर्वथा लीना। प्रात जगे वे सुख से ऐसे, सूर्योदय हो नभ में जैसे। सब निपट शुचि जल में नहाए, नित्य कर्म में सर्व रमाए। अग्र सर्वे हुए नवयोगी, सुंदर सबल सुडोल अरोगी। देख पंथ नवतर वनमाला, भव्य विभूति भवन विशाला। कर निर्देश उसे तो बताए, आपस में बहु हर्ष बढ़ाते। पथ चलते जब साय आई, संगम पर आए सुखदाई। चढ़ता ऊपर वलयाकारी, धूम्र देख बहुत नभचारी। सुरक्षित देख भूमि शुचित सारी, फिरते हरिण बहु तृणहारी। बोले राघव मम लघु भ्राता, होम धुआं है दृष्टि आता। भरद्वाज मुनि रहता वहां है, दिख रहा वह धुआं जहां है। ऐसी बातों बीच पधारे, जहाँ थे भरद्वाज मुनि भारे। नमस्कार कर राघव बोले, विनय सहित वाक्य अनमोले। दशरथ सुत हम हैं दो भाई, पत्नी सीता मम संग आई। किया गया है मैं हूँ बनवासी, फिरते हैं हम रहित उदासी। विकट वनों के बने विहारी, हम विचरेंगे सुव्रत धारी। आश्रम बीच स्थान बताएं, जहाँ टिके हम रात बिताएं। स्वागत कर तब मुनि ने भारा, अर्चा कर उन्हें दिया उतारा। बोले वचन सुधा रस बरसाते, स्नेह सदयता वे सरसाते। राघव सब है मैंने जाना, राजभोग तज वन में आना। मातृ भातृ प्रेम तुम्हारा, पितृ कथन भी करना सारा। सोम शांत यह बहुत वनी है, छाया शीतल अधिक घनी है। कंद मूल फल फूल घनेरे, वन्य भोजन यहाँ बहुत तेरे। है सब भोजन स्वादु रसीले, मिलते सदा यहाँ बिन हीले। रहो यहाँ ही सब सुख पाओ, वन बसने के वर्ष बिताओ। रहते वन के एक किनारे, किंचित कष्ट न होगा प्यारे। परस्पर हम मिलते रहेंगे, सार मरम के वचन कहेंगे। कहा राम ने मुनिवर ज्ञानी, दया आपकी है वरदानी। पास देश है अवध हमारा, जन गमनागम जाए न टारा। विघ्न बहुल बसना हो मेरा, बाधा बहुल बने वन तेरा। इस कारण मैं स्थान बताना, जहाँ रहूं मैं वन अनजाना। मधुर हास्य वचन सुहाने, कहे ऋषि ने शुभ फल लाने। दूर कोस 10 वन है ऐसा, शांत स्थान तुम चाहो जैसा। चित्रकूट पर्वत है नामी, सुंदर शोभित फल जल धामी। वन्य वस्तु मिलती रसवाली, वहाँ पेड़ है शोभाशाली। रहते मुनि बहुत बड़ वहाँ त्यागी, जब तप रत तापस बड़ भागी। गमन रमण भ्रमण सुखकारी, है बसना सुखद श्रमहारी। स्थान ज्ञान उनको करवाते, वन भोजन खाए मन भाते। आतिथ्य मान भूमि मुनि से पाए, वे सोए वन शैया सजाए। 25वां सर्ग। सुख में सोकर वह जगे, शौच शुद्धि कर स्नान। रघुपति मुनिवर को मिले, करने को प्रस्थान। कहा ऋषि ने रघुपते गिरिवर चित्रकूट। बहुविध उस पर पेड़ है, फल है मधुर अखूट। कुसुमों से है महकते उसके स्थल उद्यान। अति रमणीक तो है वह, पावन कहा महान। जाइए भद्र वहां पर, बसिए सब दिन रात। इष्ट मित्र के मेल से रहोगे वन अज्ञात। अनुव्रजा करते हुए बोले मुनि भरद्वाज, मैं दिखलाता हूँ तुझे सुपथ है महाराज। गंगा यमुना है मिली, वह है संगम स्थान। उससे ऊपर और जा कर के सब सामान। यमुना करियो पार तब, काश उड़ुप कर ठीक। उससे जाना पार तुम होकर अति निर्भीक। गिरा विविध बहु वृक्ष से, वट है पार विशाल। श्यामल सेवित सिद्ध जन रहता है त्रिकाल। उसके पश्चात कोस भर दूर घना वन नील। दीख पड़ेगा तब तुम्हें, जहाँ है पशु सुशील। इस पथ से हूँ मैं गया पर्वत को बहुवार, उससे जाओ हो कुशल स्वस्ति मंगलाचार। मुनि लौटे स्वस्थान को, कर सभी शिष्टाचार। राम सिया तब अनुज ने किया उसे नमस्कार। जाकर यमुना तीर पर चुनकर काठ विशेष, तरु शाखाओं से उसे सुदृढ़ बांध निशेष।
तुरंत तमेड़ तैयार कर लक्ष्मण हर्षित गात, बोला सीता आइए वस्तु सहित मम भ्रात। भूषण वस्त्र सीता के आयुध सहित पिटार, धर पर उस पर तीनों चढ़े करने को नद पार। चप्पू लगाकर बंधु दो महाकुशल बलवान, उस उड़बे को ले उड़े बलयुत वायु समान। उर्मी माला देख कर नद का पाट निहार, सिया मनाती मन्नतें देने बहु उपहार। बातों में पहुंचे तब भेजा परले तीर, उतर उड़ब से चल पड़े छूकर यमुना नीर। लांग बड़े वट वृक्ष को घुसे घने वन देश, जिसके पुष्प सुगंधिमय हरते थकान क्लेश। पाकर सरिता सलिल शुचि देख विमल भूभाग, वन्य वस्तु खाकर टिके वे श्रम सर्व त्याग। निशा बिताकर नींद में उठकर बहुत सवेर, संध्या जप कर वे सभी चले न करके देर। पथ में बोले राम जी देखो सीता सीते साज, वनचर पशु हैं दौड़ते गर्ज रहा वनराज। कुसुमों का सिंगार सजे शोभे बहुत वसंत, फूल लदे लता तरु सब लगते शोभावंत। जल कौआ है बोलता नाच रहा है मोर, कोयल कोमल कंठ से कूज रही सब ओर। जोड़ी सारस हंस की करती अधिक किलोल, वन सारस बहु विचर कर लेते रस अनमोल। शुक वाक काक उड़े फिरे तीतर और चकोर, नभ में शेन शिकार में उड़े वेग से घोर। तिलहिर उड़ते वेग से लंबी बांध कतार, उड़ती गूंजे बोलती एक तार कर डार। चिड़िया चपला कह चहकती चट चट चींची बोल, चोगा चुगने के लिए रही मधुर रस घोल। गुटगु गूंज कपोतगा रहे सर्व सुखमान, पुष्पों पर फिरते भ्रमर रहे सुरों को तान। चित्रकूट की भूमि है बहुत विचित्र विख्यात, सफला सजला है शुभा सहित पत्र नवजात। यही बसेंगे भो सखे लखन परम प्रवीण, मुनि जन का कर रंग शुभ संग शुभ रहते शांत अधीन। करते वार्तालाप यो तीनों देव समान, वाल्मीकि कुटी पर गए दिव्य रूप गुणवान। वाल्मीकि आश्रम में आके राघव ने निज शीस झुका के नमस्कार किया उसे ऐसा, सभ्य सुजन करते हैं जैसा। मुनिवर ने हो हर्षित भारी उनको पूजा विधि अनुसारी, स्वागत करते आसन देते मुनि ते हर्ष बहुत ही लेते। कुशल क्षेम होकर तब सारा दिया ऋषि ने उन्हें उतारा, बोले मुनि श्री राम तुम्हारे वृत्त ज्ञात मुझे हैं प्यारे। बसो यहाँ जैसे सुख मानो भूतल यह अपना सब जानो, बोले राम मनोरथ मेरा है तो यह यही करूं डेरा। तथास्तु कह करके निहारा उसने अपना भाई प्यारा, राम कथन से वल्ली गढ़ाई पर्णकुटी लखन ने बनाई। खिड़की छप्पर सब थे भाते, द्वार किवाड़ दृढ़ दिखलाते। राम ने देख हर्ष मनाया, लक्ष्मण का बल यश गुण गाया। वस्तु शांति विधान बताई, राघव ने वह सर्व कराई। स्नान जाप कर होम रचाया, उसमें चरु बलिदान चढ़ाया। मंगल पद श्री सुख से गाते, विधि पूर्वक सब शकुन मनाते। सिया सहित कुटी में पधारे, सानुज वे मुनिगण रखवारे। मिले कहते सभी मुनिजन, यहाँ रघुराज आए हैं। वलकर वस्त्र देह धारे, बने मुनिराज आए हैं। बलवर वीर बहुत बांके, विविध वर बाण धनुष लेकर। बहुविधि अस्त्र दिव्य दीपे, सज्जित महाराज आए हैं। रवि सम तेज दिव्य दिखे, सुचारु चांद सा चेहरा। परम देवी लिए शोभा, सुरों के राज आए हैं। दस्यु दल असुर मुनि जन को, नित्य हैं मारते खाते। बने उनकी शरण राजा, सब सजे सब साज आए हैं। धर्म के मेद बंद करवे, नीति आचार दृष्टि से। सभ्य करने असुर गण को, ऋषि व राज आए हैं। चलो चल कर करें दर्शन, यहाँ रघुपति पधारे हैं। धन्य जीवन वनी जन का, सफल जीने हमारे हैं। परम है प्रेम के पुतले, पुण्य के पुज हैं पूरे। पतित पावन पुरुष पूर्ण, सभी के प्रभु प्यारे हैं। सच्चे सुशील शुभ सुंदर, सरस स्नेह के शुचि सागर। सजते सतेज सम सूर्य, सभ्य सरदार भारे हैं। धर्मधर धीरता धारी, धुरा ध्रुव सुधृति की है। धुरंधर है सुधि मति में, धर्म अवतार धारे हैं। मनोमोहक मधुर मूर्ति, महामोहन महामीठे। मुनि मंडल मिले गुणी पर, सभी जाते वारे हैं। चित्रकूट पर बस रघुराई, हर्षित हुए सिया सह भाई। माल्यवती में प्रातः नहाते, संध्या साधन कर सुख पाते। मधुगंधा मोहक मनमाला, लेते निरख सुहर्ष निराला। मुनिजन संगति में वे जाते, वार्ता करते करते मन बहलाते। करते भ्रमण सहित सिया के, होते कथन कलाप हिया के। भेदभाव सब भूल जिया के, वह हर्षित थी संग पिया के। निरख सरित सलिला अमलासी, झलमल जल लीला कमलासी। उर्मी माला चल चपलासी, जलचर चाल सुचारु कलासी। वन तरु वेल लता हरियाली, नव पल्लव कोपल की लाली। कुसुम कुंज कली अलिदल वाली, पत्रल कोमल डाल सुडाली।
पाते मोद मिले मन संगी, देख बनी बहुरंग बिरंगी, कहते राम सिए वनराई, सुंदर सोहे सजी सजाई, मृदुल घास पात मन मोहे, महामधुर तरुमाला सोहे, शैल शिला शोभे सुचि ऐसा, शोभाशाली स्वर्गो जैसा, चित्रकूट की वर वन राजी, चारु रूप लिए हैं विराजी, सुंदर सोहे वेणुमाला, भूमि बनी है शोभाशाला, रजत रंग तरु शोभा देते, अरुण वर्ण है मन हर लेते, निरखो पंछी चित्रित नाना, मिलजुल गाते मोहक गाना, युगल सारंग फिरते त्यों ही, अमरपुर में सुरसुरी ज्यों ही, वंचर पशु हैं अधिक सुहाते, मिले परस्पर मोद मनाते, चित्रकूट शुचि चारु सुहाना, विचित्र रूप मन चित्त लुभाना, सुरवन सम है सुंदर सारा, भारत का सुभाग प्यारा, शची चक्र ज्यो सुर सदनों में, सिया राम त्यों घने वनों में, निरख परख थे मन बहलाते, मुनि संगति वे में भी वे जाते, कुटिया आंगन शुचि क्यारे, बनी वाटिका शोभित प्यारे, शाक पात कंदमूल खेती, विकसित क्यारी कुसुमों सेती, कदली कुंज घने थे नीले, फल अन्न शुभ भोज्य रसीले, चरवन करते हरिण बनीले, बारह सींगे मोर सजीले, मुनि बालक जन से कर क्रीड़ा, कभी न पाते वे भय पीड़ा, बैठ जुगाली करती गाय, फिरती अजावी दाएं बाएं, कुटी द्वार लिपे पूते दीखे, स्वच्छ शुचि सुर सदन सरीखे, श्रुति श्लोक शुक मैना गाते, स्वागत शब्द से मन हर्षाते, सिया राम जा मुनि संगों में, विविध विषय वर्णन रंगों में, श्रुति ज्ञान के सब अंगों में, तर्क न्याय के बहु व्यंगों में, मिलजुल सार सरस सरसाते, मुनिमंडल मन को मधुराते, विनीत भाव भूरी दर्शाते, अनुपम प्रेम सुपूर बहाते, स्मृति श्रुति के अवतरणों से, सरल मर्ममय उदाहरणों से, विषय विवेचन प्रकरणों से, उक्ति युक्ति के आभरणों से, शब्द सरित के अवसरणों से, वाणी वर्णन के कर्णों से, कोमल कथन कला विलसाते, राघव ते आनंद मनाते, वयोवृद्ध बन राम स्नेही, राघव यश गाते गुण गेही, युवक तरुण जन बन अनुरागी, हो अनुयायी सब बड़भागी, जय जय राम की गूंज गुंजाते, राम राग जन बीच बसाते, रहते हो उनके अनुसारी, राम करम के सुव्रत धारी, चित्रकूट की दिशा चारों में, जलथल पर्वत घर बारों में, राम नाम धुन जाती गाई, राम गुणगण देते सुनाई, सिया राम थे सुंदर ऐसे, सबके प्राण प्रिय हो जैसे, मुनि नयन के बने वे तारे, शत शत मुनि मन जाते वारे, भाई दी सीता सुख देनी, त्रयी विद्या बने त्रिवेणी, जग जन तारण कारण अवतारी, आए हो वे विग्रहधारी। 26वां सर्ग। उधर सूत मतिमान अगले दिन साय समय लिए हुए रथयान पहुंचा पुर में विमना, हर्ष उल्लास विहीन पुर देखा उसने तभी, जन सब आतुर दीन, दिखे उसको तब वहां आता उसे निहार, सहस्रों जन दौड़े तभी, कहाँ कहो है सार, बोले दुख से पूछते, बोला वह कर जोड़, बलात्कार से ही मुझे दिया राम ने मोड़, मैं दुख पाता आ गया राजभवन के लोग, देख राम बिन सूत को करते गहरा शोक, हा हा कहते रो उठे, अष्टम ड्योढ़ी पार कर भूपति को वह मिला, झुककर कर नमस्कार, समाचार उसने दिया, भूपति बने अवाक, राम कथा सुनकर तभी रहे लगाए ताक, पर मूर्छा में थे पड़े, कौशल्या दुख साथ बोली रोती दूत है, आया है हे नाथ तजकर मेरे राम को, पूछो तो कुछ बात कैसे हैं वे विचरते, मृदु मनोहर गात महाविषम वन घोर में, कैकई तो पास है नहीं यहाँ देव जी, क्यों हो भीत उदास निर्भय हो सब पूछिए, ऐसे करती शोक रानी रोती हुई तब, कटकर लता अशोक गिरे तथा वह गिर गई, उसको पड़ी अचेत, महिला मंडल देखकर आंसू से भर नेत अतिरोदन करने लगा, निसर रुदन का नाद नर नारी सब नगर में, दारुण दुख विषाद गूंज गूंज भरने लगा, धृति अंत में धार थाम कलेजा भूप ने, कहा कह समाचार सूत वे कैसे हैं सब, कहिए कोमल अंग कंकर कांटों पर चले, बंधु सिया के संग कैसे करते वास हैं, करके नंगे पैर कांटे नुकीले सह सब, रहित द्वेष व वैर क्यों कर दिन है काटते, साग पात वन वेर कैसे खाते हैं कहो, चल अबेर सबेर कैसे पथ है लांघते, कहना आद्योपांत उनका कर्म कलाप सब, रहते हैं किस भांत अतिशय घन वन घोर में, जोड़े दोनों हाथ सूत हिये को थाम कर, धीमे धीमे सुर के साथ समाचार देने लगा,
राघव हे नरराज, लक्ष्मण सीता सही थी, वन में रहे विराज, हर्षित निर्भय सर्वथा। उनके मनोविचार विमल शांत है उच्चतर, किंचित नहीं है विकार उनके मानस देश में। झुककर बारंबार कहा उन्होंने था मुझे, मेरा कह नमस्कार, कुशल पिता को पूछियो, माताओं को मान देना मेरी ओर से, तीनों मुझे समान, चरण वंदना स्थान है। सीता बहुत विनीत, नमस्कार करती तुम्हें, सासुओं को सुप्रीत, कही उसने सुवंदना। लक्ष्मण बलयुत वीर, सेवा करता नित्य है, नमस्कार वह धीर, कहता था तुम सर्व को, आदि अंत तक सूत, वर्णन करता ही गया, अपना सिमर सुपूत, राजा मूर्छा से गिरा। कौशल्या तब सुनी है कहानी, नयनों से बरसता पानी, बोली पति को देती पीड़ा, जिस पर थी कटुकाल कुक्रीड़ा। भूप विख्यात हो सत्यवादी, ना हो कलह कर और विवादी, सब गुण गण होते भी स्वामी, पुत्र तजा क्यों जग में नामी। कैसे तरुणी सीता भामा, सहती है वन दुखड़े वामा, मृदु शैया पर सोने वाली, रहे तृण पर सब रातें काली। स्वादु रसीले भोजन खाती, शटरस युत जो भोग लगाती, कड़वे कसैले पत्ते भाजी, कहा खा रही है वन में विराजी। गीत सरस में जो प्रवीणा, सुनती सितार वादन वीणा, सिंह गर्जना सुनकर कैसे, जिए सिहेगी दुर्दिन ऐसे। तूने तजा क्यों पुत्र प्यारा, जो था मेरा एक सहारा, जो वह वर्ष बिताकर पूरे, आवे तदपि न चिंता चूरे। भरत ने जो पद वर्षों भोगा, राघव चितना उस पर होगा, लेगा वस्तु कैसे पराई, खाए नहीं वह पर की खाई। जैसे जूठन विप्र न खाते, उच्छिष्ट यज्ञ रचे न जाते, बचे पदार्थ की बलि देना, यजन दोष है सिर पर लेना, त्यो जो भूमि परत न भोगी, राम वृत्ति न उस पर होगी, पर भुक्त पद वह ना लेगा, जूठन वत सभी तज देगा। असुरों से जो जाए न जीता, वह विचरे मन में रह सह सीता, जिसके बल की धाक पड़ी है, उसकी चर्या कैसी कड़ी है। भूतल भस्म करे जो सारा, वीर धीर कभी नहीं हारा, मच्छ बच्चों को खाता ज्यों ही, राम पिता ने मारा त्यों ही। रानी की सुन दारुण वाणी, राजा की काया था रानी, लंबे सांस बहु वे लेते, अचेत रहे चिर तक न चेते। चेतनता जब उनमें आई, चित शक्ति उसकी चमकाई, कर्म किया अपना था जो ही, स्मरण हुआ उन्हें तब सोई। बोले वे देवी है सच्चाई, अति दया तुझमें है भलाई, ऊंच नीच जग की तू जाने, धर्म कर्म सुकृत पहचाने। सदी सता पति को सुख देती, वह विपद में भाग है लेती, जो बातें तूने कह डारी, सतियों का यह धर्म न प्यारी। हाथ जोड़ विनती है मेरी, इसमें समझ न शोभा तेरी, पति वचन यह सुन सियानी, हो गई तभी पानी पानी। पति अंजलि निज शीस लगाती, पश्चाताप से पीड़ा पाती, बोली देवी क्षमा कर देना, मन में मेरे वचन न लेना, अन्याय मुझसे हो पाया, जो आपको मैंने सताया। देव सत्यवादी हो भारे, धर्म धुरा हो मेरे प्यारे, शोक ने मेरी मति बिगाड़ी, बुद्धि चेतना समझ उखाड़ी। पता ना मैं क्या हूँ क्या हूँ कह जाती, अस्त व्यस्त बनी अकुलाती, शोक धृति विवेक को मारे, बुद्धि सुमति को बहुत बिगाड़े। नदी वेगवत जब बढ़ जावे, धर्म कर्म सब दूर बहावे, शोक हता की बहुत बुराई, क्षमा करो मेरे सुखदाई। सुत वियोग सहा न जाता, इससे मस्तक है चकराता, रानी मति को देख ठिकाने, सुख संतोष भूप ने माने। ऐसे बातें करते आई, निशा निराशा साथिन लाई, रात छठी में भूप वियोगी, हुआ सचेत यथा हो योगी। रात्रि बीत रही थी आधी, भूपति तजकर मानस व्याधि, बोला मैं हूँ देवी सुनाता, तुझे कर्म का भेद बताता। जैसे कर्म करे जन कोई, वैसे फल पाता है सोई। जैसा बीज भूमि में बोवे, अंकुर फल वैसा ही होवे। जो करनी करता है जैसी, उसकी गति होती है वैसी। कर्म फल पर दृष्टि न लाते, जो जन उल्टे कर्म कमाते। अंधाधुन में वे बन अनुयायी, करे पाप की बहुत कमाई। फल वेला पछतावे ऐसे, विष भक्षण कर बालक जैसे। आम काट जो ढाक लगावे, पुष्प देख वह बहुत हर्षावे। फल समय बहुत ही पछतावे, कर मल मल कर ही रह जावे। ऐसे हूँ मैं अब पछताता, किए कर्म का कटु फल खाता। जो बीजी थी मैंने खेती, आज फली जीवन हर लेती। किए सर्व आए हैं आगे, अब संस्कार पुराने जागे। 27वां सर्ग। कुमार काल मुझ पर जब,
था रानी भरपूर। आधी रात अहेर को मैं जाता बहुदूर, शुभ विद्या शब्द वेदनी, सिद्ध बनाने काज। वन में जाता रात को मैं सब सजकर साज। वर्षा काल था एकदा, जब थल थे एक। हरिण यूथ चीते बहुत, फिरते सिंह अनेक। वन सर्व थे हरे भरे, बड़े हुए थे घास। नई दिवस में दिखता वन पुष्प फिरते पास। एक रात को मैं तदा थाम धनुष वर बाण, सरयू तट की वनी में गया धनुष को तान। गर्जन करते सिंह थे, गूंज रहे नद तीर, दौड़े फिरते जीव थे, नाना चित्र शरीर। वन भैंसे थे भागते, गवय शशक श्रृगाल, फण फटकाते फूंकते बड़े विशैले व्याल। हस्ती रहे थे दौड़ तब, उल्लू रहे थे बोल, मंडिक मींडक मोद भरे सब, करते अधिक किलोल। नद तट पर तब था खड़ा मैं सब ले हथियार, सीध बांध कर दबक कर करने को प्रहार। सुना नाद मैंने तभी, डब डब का उस काल, जल में सब समझा आया हस्ती, सूंढ रहा है डाल। शब्द सीध पर सर तुरंत मैंने मारा तान, हा हा नाद सुना तब मैंने अपने कान। मानव वाणी मान कर मैं खेदित धर ध्यान, सुनता था वचन वचन से किसने मारा बाण। जल भरते इस काल में मेरी की क्यों घात, हनन तापस निर्वैर का कहा करम उत्पात। किसका बिगड़ा है कुछ, कौन किया अपराध, जिससे मैं मारा गया वनी मुनि निरपराध। दंड न देते हो कभी जो तज वैर विरोध, उस मुझको मारा गया कर वृथा ही क्रोध। वलकल मेरे वस्त्र हैं चरम जटा को धार, क्या मिलेगा उसको तो ऐसे मुझको मार। अपने हनन का शोक ना मुझको है लवलेश, बूढ़े मम मात पिता सहेंगे अधिक क्लेश। मुझे मरा वे जानकर त्यागेंगे निज प्राण, एक बार से तीन को मारा गया यह बाण। ऐसी सुनकर तापसवानी मेरी काया सब कंपानी, ऐसा मैं मन में घबराया हस्त से धनुष बाण गिराया। पीछे चलकर धीरे धीरे देखा मैंने सरयू तीरे, लहू लुहान पड़ा धर्राता था वह अंतिम सांस बिताता। जटा उसकी बिखरी पड़ी थी, नसें उसकी उखड़ी पड़ी थी, धूल रुधिर से लथपथ भारा बना हुआ था तस्तन सारा। घड़ा पड़ा था नदी किनारे, तापस ने यह वचन विचारे, हे राजन मैं हूँ वनवासी, शांत एकांत स्थान निवासी। मात पिता मेरे हैं प्यासे, वन में बहुत समीप यहाँ से, उन्हें जाकर जल था पिलाना, इसलिए हुआ मेरा आना। वे दोनों हैं नयन विहीने, मुझ पर निर्भर हो उनके जीने। सेवक हूं मैं उनका प्यारा, रात दिवस का सच्चा सहारा। बाट देखते होंगे मेरी, दुखित होंगे होते देरी, उनको तो यह ज्ञात नहीं है उनका सुत क्यों पड़ा यही है। हाय मैं हे असमर्थ वे ऐसे, जाने तो भी आवे कैसे। मुझे मार तूने वे मारे, नयन शक्ति बलहीन विचारे। मेरा मरना सुनकर दो ही, व्याकुल तड़प मरेंगे सोही। देखो यह पगडंडी जाती, कुटिया तक जावे बल खाती। यह घड़ा भर ले जाना, पहले पानी उन्हें पिलाना, पीछे भेद सर्व बतलाना, अपना दोष क्षमा करवाना। पर पहले यह बाण निकालो, बहुत वेदना तन की टालो। श्रवण की सुनकर सब बातें मेरी उछली पड़ी सब आते, कर लाघव से बहुत बचाते, सहज सुकम सी खींच लगाते। बल से मैंने बाण निकाला, रक्त बहा तब ज्यों पतनाला। उसी समय उसने तन त्यागा, आत्मा उसका तन से भागा। मैंने तब वह घड़ा उठाया, कांपता मैं कुटी पर आया। सुने शब्द मैंने तब जाते, वे तापस थे अति बिल खाते। सूत सौम्य क्यों देर लगाई, अति है प्यासी तेरी माई। मोहमयी है तेरी माता, उससे वियोग सहा न जाता। वह पढ़कर गदगद है रोती, पुत्र पुत्र कह व्याकुल होती। कभी पिता ने तुझे चिढ़ाया, कहकर परुषो जो सताया। पर माँ है सुत मीठी तेरी, उससे बोलो तो एक बेरी। रूठ गए हो कहिए क्यों ही, चुपचाप क्यों आज हो यूं ही। रूठे नहीं कभी वनवासी, क्रुद्ध बने न होना उदासी। नयनहीन अति दीन तुम्हारे, जा रहे कहाँ कौन सहारे। तुम हो जीवन प्राण हमारे, हम अधीन है पुत्र तिहारे। एक बार तो मुख से बोलो, मात मात कह अमृत घोलो। मैंने कलश स्पर्श कराया, उन्होंने कर पीछे हटाया। बोले वे सुने बिना वाणी, हम पिएंगे नहीं है पानी। उसी काल मैंने दुखदाई घटना उनको सर्व सुनाई। कहा जानिए मुझे हत्यारा, जिसने तापस को है मारा। दया करो निज बिरद विचारो, क्षमा करो मुझको अब तारो। बोले हमें वहां ले जाओ, मरे पड़े सुत को दिखलाओ। यह सुनकर मैं उनको लाया, जहां पड़ी थी उसकी काया।
सुत तन को छू दोनों रोते, वे गिरे अति मूर्छित होते। बार बार थे लिपटे जाते, तन को छूते कंठ लगाते, कहते अभी न बेटा जाना, हमको नहीं अनाथ बनाना। तुम बिन कौन कहेगा माता, वंदन चरण करेगा आता। कौन उठेगा प्रातः गाथा, वेद श्रुति के शब्द सुनाता। कौन आएगा चरण दबाने, सरयू पर जावेगा नहलाने। कंद मूल कौन हमें देगा, सार हमारी कैसे लेगा। कौन पिता कहकर अति प्यारा, गले लगेगा पुत्र हमारा। सुत नहीं अब जा तू अकेला, सभी चलेंगे कल की वेला। हमें संग यमपुर को जाते, तुम ले चलो प्रेम दिखलाते। उत्तम गति वह हो सुत तेरी, जो मिले कर तपस्या घनेरी। सत्य कर्मी जिस गति को जाते, शूरवीर जिस पद को पाते। हनन समर वे हो पद जोही, मिले तुझे भी वर पद सोही। होम यजन जो बहुत रचाते, दान पुण्य के कर्म कमाते। एक पत्नी व्रति गति जैसी, पावे तुझे मिले भी वैसी। देवयान से बेटा जाना, काट कर्म का ताना बाना। दुखिया ऐसे व्याकुल होते, पीड़ित बहुत बिलखते रोते। बहुत वचन वे कहते ऐसे, प्राण रहित हुए उसी जैसे। उत्तर क्रिया करके सारी, मैंने दुख पाया थी भारी। आज मुझे सिमरन है होता, वह पाप है मुझे डुबोता। करनी समझो फली पुरानी, मम जीवन की करती हानि। सुत वियोग में जैसे वेदो, मैं भी मरूंगा दुखित हो तो। राम वियोग वेदना भारी, अब तो देवी ना जाए सहारी। प्राण देह से निसर रहे हैं, नाम रूप हम सब बिसर रहे हैं। देह दीपक बुझा है जाता, इंद्रियों में तेज नहीं आता। पैर हुए हैं मेरे सूने, जीवन अंश हुए हैं ऊने। डूब रही है मेरी नाड़ी, दिल ने अपनी चाल बिगाड़ी। अचेतन काया हुई जाती, ठंडी सर्व हुई मम छाती। सांस उखड़कर निकला चाहे, दिखे मुझको अगली राहें। हाय राम प्यारे सुत मेरे, अब कब होंगे दर्शन तेरे। धन्य वे ही जो जन जिएंगे, राघव दर्शन सुधा पिएंगे। करके सुकृत कर्म कमाई, राम सुखा होगे सुखदाई। मैं तो जा रहा हूँ अभागी, पावन परम पुत्र का त्यागी। भूप ने अंत राम पुकारे, तन त्याग वे स्वर्ग सिधारे। जय श्री राम।